महासुदर्शन काढ़ा ये एक आयुर्वेदिक की सिरप है जो बुखार में, सर्दी खांसी में बहुत फ़ायदा पहुंचाती है। ये बहुत अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर भी है। जल्द के तमाम अमराज में फ़ायदा पहुंचाता है। फ्लू में भी इसका फ़ायदा है। मलेरिया, लीवर के तमाम प्रॉब्लम, स्प्लीन के तमाम प्रॉब्लम और लीवर स्प्लीन में तक़वियत पहुंचाता है। इसी तरह जो कोरोना के पेशेंट है उसमें महासुदर्शन काढ़ा, हमदर्द का जोशीना और रेक्स कंपनी का आयुष काढ़ा, ये तीनों को 10-10 ml 100 ग्राम उबले हुए पानी में मिलाकर लेने से कोरोना के सिम्टम्स न्यूट्रल हो जाते हैं। 15 से 20 ml महासुदर्शन काढ़ा 200 ml गर्म पानी में सुबह नाश्ते से आधा घंटा बाद और रात में खाने से आधा घंटा बाद लेना है।